तो ये टेल बोन का पेन ऐसा है पेशेंट का जो बहुत ज़्यादा तंग करता है पेशेंट को, तो इसके लिए मैम की हम टेल बोन अलाइन करने जा रहे हैं। और ज़्यादातर पेशेंट को ये पेन इसीलिए आता है जो पेशेंट गिर जाते हैं, तो ये हिस्सा बहुत ज़्यादा पेशेंट को परेशान करता है, तो वही हम टेल बोन मैम की अलाइन कर रहे हैं, पूरी प्रॉपर बाहर निकाल रहे हैं। विदाउट विदाउट, वेरी गुड, छोड़ो। मैम बस अब छोड़िए बाहर। हाँ जी छोड़िए, तो बाहर। हाँ, एक लंबा सांस लो, छोड़ो बाहर, बस। लूज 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 लूज, ब्रीद आउट, बस। ठीक हो, कंफर्टेबल हो।